आपण गोटे कथा मुझे चाहे माननीय मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक नेतृत्व में जो सरकार चलती जो स्वास्थ्य मंत्री अच्छी कौन कोरेक्स रैकेट धरा पड़े आईन अनुजाई दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण कराव यह समाज गोटे हितकर नुह तेणु मो व्यक्तिगत भाव में मुझे कही रखुची लॉ विल टेक इज ओन कोर्स एक्शन जरूर लाइसेंस कैंसल हम दरकार पड़े आईन अनुजाई अरेस्ट करा निर्देश दिया पुलिस को समस्त प्रकार दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण कर खाली पश्चिम ओडिशा नुह जो बाहरला ओडिशा ये गोटे बेआईन काम या निश्चय बंद करने